दोस्तों आप देख रहे हैं कि ये हमारे पास फ्रिज है, ये यहाँ से लीक हो रहा है जहाँ हमारा कूलिंग कॉइल के पास है। कस्टमर ने बोला कि इसके अंदर क्या है, ऊपर कूलिंग कर रहा है, नीचे कूलिंग नहीं कर रहा है। तो आप देख रहे हैं यहाँ पे ये जो एल्युमिनियम का जॉइंट है ये लीकेज कर रहा है कॉइल के ऊपर से। इसको क्या है कि आप टाँका लगवा के लाइए या फिर इसको खुद से करिए। अगर आप इसे कर सकते हैं तभी जो इसकी प्रॉब्लम है वो सॉल्व होगा। और आप देख रहे हैं इसके अंदर हमने 250 PSI का नाइट्रोजन डाल रखा है, तब जाके हमें लीकेज मिला है। नहीं तो लीकेज हमें इसके अंदर नहीं मिल रहा था। नीचे हमने सारा चेक कर लिया, लीकेज कहीं नहीं था। जो लीकेज है उसकी ऊपर मिला है। सो गाइस, इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी तो चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और फॉलो कर लेना। और आप देख रहे हैं कि जब तक ये लीकेज ख़त्म नहीं होगा तो इसकी प्रॉब्लम जो है वो सॉल्व नहीं होगी।